पापा आप सलमान खान से भी ज्यादा हैंडसम हो। अरे थैंक यू बेटा। अरे पापा आप इतने हैंडसम हो कि आप बॉलीवुड में भी जा सकते हैं, लेकिन आप क्यों नहीं जाते? हाँ बेटा मैंने कोशिश की थी, लेकिन उन्होंने मुझे लात मार के निकाल दिया। अरे पापा जब मैं खेल रही थी तब गलती से आपका फोन मुझसे टूट गया था। अच्छा तभी मैं सोचूं कि तुम मेरी इतनी तारीफ क्यों कर रही हो। अरे पापा मुझसे गलती हो गई, लो मुझे मारो। चलो जाने दो, माफ किया। थैंक यू पापा। अरे पापा मुझे पैसों की जरूरत है, जा नहीं दूंगा। अरे बहन कुछ पैसों का जुगाड़ कर दे। अरे भैया आप टेंशन मत लो, मैं आपका काम करती हूँ। रुको मैं आपको पापा के छिपाए हुए पैसे दे देती हूँ। ये लो भैया आप ये सारे पैसे रखो। अरे थैंक यू बहन। अरे बाप रे तुमने मेरे पैसे क्यों दिए?